IVM. And presenting the IVM likes, where the IVM staff sit down, hold hands and meditate, then remove their clothes and discuss pop culture, things they like and dislike. All this because life is important, especially when you're lonely. Check out new episodes on our IVM podcast apps. Happy listening, mother and fathers. All right, please note that the language and ideas presented on the show might not be suitable for everyone. If you're under 18, make sure your mom isn't around. If you're over 80, why is your mom around? You're listening to Cyrus Says. All right, let's meet Sunish Kunju on Cyrus Says. He's the founder of Plant and Animal Welfare Society, PAWS. This is Diwali week. Happy Diwali, but not happy for all the animals. Let's find out why. Stop with the bombs. Why follow your auntie's advice when you can follow Cyrus Says on Facebook and Twitter to stay updated about the latest shows? Right, for the week of Diwali and even after, because they continue with the crackers here on Cyrus Says, I want to warn everybody, please think about the animals, not just the old people and the kids, but also the animals who go berserk when they hear the sounds. So please think about the animals. I have a solution, a simple one, and that is, if no one is listening to you, the only way to fight back is with an animal. Just walk a cow in the area. That will stop everything. It's called Cyrus Says. And that's what Cyrus Says. Ladies and gentlemen, on Cyrus Says, we have a man who's got lots of credentials. I'm going to read them out quickly because we're doing this at the time of Diwali and it's all about trying to help the environment and animals because nobody seems to care except for four of us. This is his titles: honorary wildlife warden, Mumbai City Forest Department, Government of Maharashtra. So he's got that chop. Then founder and secretary, Plant and Animals Welfare Society, Mumbai. It's called PAWS, acronym, Mumbai. Founder and president, Amma Care Foundation, ACF. Founder and care, Enviro Care Welfare Society. Honorary Animal Welfare Officer, Animal Welfare Board of India, that is Ministry of Environment and Forest, Government of India. He holds that position. Honorary Animal Welfare Officer, Committee to Monitor Animal Welfare Laws. This is something we have to talk about in Maharashtra. And he was appointed by the Honorable Bombay High Court, no less. He's also a volunteer, well, you can well imagine, of the Wildlife Crime Control Bureau. That is people who try to destroy our wildlife, which is people like you out there. Okay, ladies and gentlemen, let's talk about the man himself. His name is Sunish Subramaniam Kunju. Thank you, sir, for coming on the show. Thank you, sir. Sunish, should I call you Sunish or should I call you SSK? Sunish. Because there's SRK, he's also doing his work for animals, and there's SSK. So we'll call you Sunish, sorry, don't worry. Sunish, to pehla prashna hai ki, can you tell us a little bit about how you got involved in all this, and then we will talk about Diwali specifically. Jab school age mein tha, ek incident hua tha. Mumbai mein? Mumbai mein. Haan. Main aur mera sister, hum dono school mein ja rahe the subah early morning. To humne dekha ek पैरेट को कुछ क्रोस अटैक कर रहा था. हाँ. तो कुछ साल पहले, मतलब अराउंड 15-16 इयर्स पहले. हाँ. तो हमने उनको उसको बचाया तो सही, उस टाइम पे वेटनरी केयर नहीं था जिसके कारण वो पैरेट का डेथ हो गया. तो मीनवाइल हमने एक टीवी शो देखा था मेनका गांधी का, तो उससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिला और इंस्पिरेशन मिला. अगर आप ये मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में भाग लेता था तो यू वुड से मेनका गांधी इज माय इंस्पिरेशन. फेयर इनफ. तो हमने उनको लिखा तो उन्होंने रिप्लाई में हमको मेंबरशिप दिया. तो उस तरीके से एक मूवमेंट, मतलब मेनका गांधी ने आपको मेंबरशिप दिया. हाँ, उसकी ऑर्गेनाइजेशन. ऑर्गेनाइजेशन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन? पीपल फॉर एनिमल. पीपल फॉर एनिमल्स. फिर हमने एक्टिविटी मेरा इंडिविजुअल बेस पे, हमने जैसा पॉकेट मनी सेव करते थे हम लोग स्ट्रे डॉग, ये बचपन की बात. हाँ, तो बिस्किट्स खरीदते थे और डॉग्स को फीडिंग करता था. क्यों? मतलब उनको फ्रेंडली बनाने के लिए. जब इंजर्ड और सिक मिलता था उनको इजीली कैच करने नहीं हो रहा था, तो हम लोग उसको फ्रेंडली बनाते थे. और हम लोग भी करते थे. मैं एक बात पूछ सकते हैं इसमें आपको? हाँ. थोड़ा सा इंटरप्ट करता है इसमें, सॉरी. मगर वो है कि जब आप खाना खिलाते हैं डॉग्स को या कैट्स को या बर्ड्स को, एक अपना समाज में एक और लोग भी है और वो लोग अपोज करते हैं ये काम. बोलते आप क्यों करते हैं, अब जमा करते कुत्ते, जमा करते बिल्ली, जमा करते जानवर. शुरुआत में हो रहा था काफी, हम लोग सिस्टर अकेले थे इस करते. तो इनिशियली हमारा कुछ फ्रेंड्स था, वो देखते थे, सिर्फ चिढ़ाते थे कुत्ता कुत्ता वाला. या तो चार्मस को हम लोग स्नेक रेस्क्यू करते थे उस टाइम पे. हाँ. तो सांप वाला ऐसा सब चिढ़ाते थे. बाद में इन्हीं तो मजाक करते थे. हाँ, कुछ दिन के बाद उन लोग भी हमारे मूवमेंट में जुड़ गए. क्या बात है. और 2002 में हमने डिसाइड किया क्यों नहीं हम हमारा खुद का एक ग्रुप सेटअप करते हैं. तो एक हमारा एक एडवाइसर था, उन्होंने गाइड किया एक एनजीओ फॉर्म करो. तो उस तरीके से पॉज का फॉर्मेशन. आप कौन से उम्र में था तब? तब मैं समझो 10th. तो 15-16 के आसपास. 15-16, ठीक है. तो उसके पहले क्या था? ओके. तो फिर 2002 में पॉज फॉर्म किया. उसके बाद 2005 में लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में एंट्री मिला, इंडिया से यंगेस्ट रेस्क्यू ग्रुप करके.
Really? Mr. Kunju, that's very good work. और ये सब टीनेज सालों में बिफोर यू बिकम एक्चुअल अडल्ट. अच्छा, फिर तो पॉज फाउंड किया आपने 15-16 के आसपास में. फिर हम लोग मतलब इनिशियली इतने सारे आपके पास इतनी जिम्मेदारी है. अम्मा केयर फाउंडेशन, क्या एनवायरो केयर, वेलफेयर सोसाइटी, एनिमल वेलफेयर बोर्ड ऑफ इंडिया. तो फिर वो एक्टिविटी हम देख के एनिमल वेलफेयर बोर्ड में रिकमेंडेशन किया गया ऑफिसर के लिए और उन्होंने भी मतलब अपॉइंट कर दिया. फिर हाईकोर्ट का कमेटी है उसमें भी अपॉइंट किया मुझे. फिर लास्ट ये ईयर स्टेट गवर्नमेंट ने काफ़ी साल से मैं वाइल्ड लाइफ रेस्क्यू वाइल्ड लाइफ के फील्ड में काम कर रहा हूँ जैसा वाइल्ड लाइफ ट्रेड के ऊपर. तो उन्होंने ये दो बातें हैं इसमें, अलग अलग बातें. एक स्ट्रीट कुत्तों और बिल्ली और जो कहते हैं सिटी की जो एनिमल्स है उसकी सफरिंग, उसकी देखभाल, उसकी सुरक्षा. एंड सेकंड बात है वाइल्ड लाइफ. ये अलग स्टोरी है. तो मैं पहला थोड़ा फोकस करेगा इसमें. कौन सा? सिटी एनिमल्स के बारे में. क्यों आपने कहा कि लोग आपको दिखते थे, मजाक करते था पहला कि आप क्यों खिलाता है, क्यों पिलाता है, क्यों करता है उसकी देखभाल. तो आपका क्या जवाब था? तो देखो कैसा रहता मन में, उस उनका बात को हम लोग इग्नोर करते थे. अब हमें करना है काम तो हम लोग करते थे. तो कुछ साल में जो लोग हमारा विरोध कर रहे थे उन लोग ही हमारा पार्ट बने और एनजीओ फॉर्म. तो यू फॉलोड गांधीयन प्रिंसिपल्स. आप कुछ बोला नहीं, कुछ बुरी बात नहीं था उसमें. आप सिर्फ अपने काम किया, अपना फर्ज निभाया और नेक्स्ट वो लोग आपके पास. आर्ग्यू करेगा तो इशू बड़ा होता है. आर्ग्यू करने के अलावा आप उनके मतलब इग्नोर ही करेगा तो अच्छी बात है. सही बात है. और काफी उसके बाद काफी स्ट्रे डॉग को रेस्क्यू किया इंजर्ड के लिए. फिर हमारा एम्बुलेंस सर्विस था. तो आपने स्टार्ट किया? हाँ, पॉज के साथ. हाँ, पॉज के साथ. इफ यू डोंट माइंड, पैसा कहाँ से आता है? ये हमारा कुछ डोनर्स है. हाँ. जो वेल विशर्स है काफी साल से, मतलब मैं इंडिविजुअल बेस. और ये बिफोर डिमोनेटाइजेशन एंड बिफोर जीएसटी थे. हाँ. तो तब अलग बात है, इट वाज अ इजीियर टाइम इन इंडियन टर्म्स ऑफ फाइनेंस. अभी कैसा मतलब जीएसटी ये सब आया तब से कैसा जो एनजीओ को फंडिंग हो रहा था वो बहुत कंट्रोल में आ गया. अभी पहले कैसा कुछ लोग थे इंडिविजुअल डोनर्स होते. हाँ. लोगों को ये समझ होना चाहिए कि इतना बड़ा स्ट्रगल है, क्योंकि मेरे ख्याल से इफ यू लुक एट द एंटायर ग्राफ चैरिटीज की, जो एनजीओज की ग्राफ. हाँ. तो अगर ऊपर होगा ह्यूमन बीइंग्स, कैंसर, कार्डियोलॉजी वगैरह वगैरह, डॉग्स एंड कैट्स सबसे नीचे होगा. तो फॉर यू टू गेट मनी, स्पॉन्सरशिप इज वेरी डिफिकल्ट. वो तो है, क्योंकि हम देखो ये फील्ड में जो एनिमल वेलफेयर एनवायरमेंट कॉज के लिए या वाइल्ड लाइफ के लिए लिमिटेड लोग है जो उसको केयर करते हैं वो ही डोनेशन देते हैं. ये बाकी लोग सिर्फ अप्रिशिएट करने के लिए फेसबुक में कुछ पोस्ट, वेल डन वेल डन, कमेंट करने के लिए. कुछ ने क्या काम किया, बढ़िया काम किया. फंडिंग जो ये सब तो आपके कहने का मतलब, सॉरी टू इंटरप्ट, की तारीफ सब कुछ कर सकते हैं, कभी कभी पैसा भी दे दो तो दिल खोल के, गिव अ लिटिल बिट, इट डजंट हर्ट. सॉरी, ये सब एक्टिविटी होता है. फिर सिटी वाइल्ड लाइफ जो स्ट्रे एनिमल में बड़ा इश्यू क्या है उनमें सोसाइटीज का. हाँ. जो हाउसिंग सोसाइटीज का क्या लग, जो कमेटी रहता है उनको लग, देखो 10 गिन चुन के 2-3 स्ट्रे डॉग फीडर रहता है, उनको ऊपर ऑब्जेक्शन लेना, उनको बॉयकॉट करना. ये तो हर ये कहानी हर अपार्टमेंट हर सोसाइटी में होते हैं. तो काफी टाइम में अबेंडन होता है, उसके ऊपर केसेस फाइल करना होता है, जाके अप्रोच करना, काफी टाइम मतलब फॉलोअप करने के लिए काफी मेहनत लगता है, पुलिस कोऑपरेट नहीं करता है, फिर बाद में किधर ना किधर जाके फॉलोअप ले लेके FIR रजिस्टर करता है. फिर वो ऑफेंडर का काफी टाइम में, अभी एक वर्षों में एक सोसाइटी था, उन्होंने क्या किया, पूरा सोसाइटी का जो कैट्स थे स्ट्रे कैट्स उसको कुछ जो स्वीपर है उनको पैसा दिया 1,000 रुपए कुछ, और वो स्वीपर ने पूरा कैट्स को पकड़ पकड़ के कॉलोनी का मार मार के पकड़ के गोनी में भर के किधर तो बाहर फेंक दिया. तो उसके बाद वो कहने का मतलब डिसलोकेशन कर दिया. हाँ. तो हमने क्या किया, एक कुछ वीडियो क्लिपिंग एक सोसाइटी एक मेंबर ने ऊपर से बैठ के निकाला था, वो वीडियो क्लिपिंग के बेस में हमने FIR रजिस्टर किया और आखिर में जो सेक्रेटरी था सोसाइटी या स्वीपर उनके ऊपर FIR रजिस्टर हो गया. और वो कैट कानून बहुत कमजोर है ना इसमें, 50 रुपए की फाइन है, ऐसे 100 रुपए की फाइन है, क्या क्या होते हैं इनको? नहीं, यही बात होता है. अगर देखो जिस तरीके से अगर ये FIR होता है तो उस बंदे को जैसा रहता है ना, उसको पासपोर्ट इशू नहीं होना चाहिए. बड़ा बड़ा जो अपन क्राइम करने का टाइम कैसा वो FIR होगा तो स्ट्रिक्ट रहता है, ये एनिमल क्रुएलिटी का इशू रहे हो तो इतना पुलिस भी ध्यान देता नहीं है. मैं क्या बोलता कि ये कानून को चेंज क्यों नहीं कर सकता हम लोग, ताकि ऐसा पनिशमेंट या सजा हो सकता है. जैसा बढ़ना मानता है फाइन जो है, फाइन है उसको जेल में डालना पड़ता है. या आई थिंक वी शुड पुट देम इन अ सैक एंड पुट देम इन द सी. नहीं देखो जिसने किया ये काम, जैसा देखो एज पर रूल कैसा रहता है, उनको फाइन होना मानता है या तो जेल. पुलिस लोग जेल का प्रीफर नहीं करता, जो नॉर्मल फाइन रहता है जो 50, 100, 1200 नॉर्मली उनका मुंह से 1200 ही निकलता है, वो फाइन लेके उनको छोड़ दिया जाता है.
टेबल जामिन करके एक राशन कार्ड लेके आओ उसमें जामिन हो जाएगा, उस तरीके का उसको जेल अगर प्रोविजन है जेल डालने तो जेल में भेजना चाहिए। तो आप कहता है कि प्रोविजन है मगर वो एक्सरसाइज नहीं करता, नहीं करता है। तो ऑप्शन तो है आइदर जेल या पैसा या फाइन, या तो दोनों। बट पुलिस को प्रेफर करता है कि ऑब्वियसली ऑलरेडी जमा है लोग वहाँ पे जेल में, तो दे डोंट पुट दिस पीपल इन। नहीं नहीं, अगर जेल में डालेगा कोर्ट में प्रोड्यूस करना पड़ेगा, प्रोसेस जो है लेंथी प्रोसेस हो जाता है, कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, उसके लिए और पेपर वर्क और काम, ये बात इशू है, इसके कारण से होता नहीं। बट मैं क्या बोलता कि बैक एंड पार्लियामेंट हम लोग कुछ तो करना चाहिए ना। नहीं, अभी पूनम महाजन जी जो है जो एमपी है, तो वो भी अभी फाइन के इंक्रीज करने के लिए ये किए हैं। आई थिंक जब डॉगी के ऊपर या कैट के ऊपर ऐसा क्रूरिटी करते हैं, हर दिन करते हैं, हर सोसाइटीज में होते हैं इंडिया में, नॉट जस्ट मुंबई, सारे इंडिया अर्बन सेंटर्स में होते हैं, इफ पीपल आर नॉट पनिश्ड सिवियरली देयर विल बी नो चेंज इन बिहेवियर। ये हाउसिंग सोसाइटीज का क्या होता है मन में, या हाउसिंग सोसाइटी को खुद को पता रहना चाहिए, हाउसिंग सोसाइटी का चेयरमैन सेक्रेटरी मतलब कोई डिसीजन मेकिंग एजेंसी का उन बंदे लोग नहीं है, पर उनको अधिकार नहीं, वो जो सोसाइटी ऑफ रजिस्टर है जो हाउसिंग से, तो वो उनको समझाना मनता है अगर ऐसा कंप्लेंट हमारा, अगर ऐसा कुछ इश्यू होता है ना, उसका कॉपी हम लोग हाउसिंग सोसाइटी का रजिस्टर के पास भेजते हैं, तो उनका ये होना चाहिए तुरंत वो सोसाइटी को डिसॉल्व करना मनता है, या तो वार्निंग नोटिस देना मनता है, दो तीन बार देना मनता है, उसके बाद अगर नहीं सुनेगा वापस इस तरीके से करता है उनको सोसाइटी डिसॉल्व करना मनता है, या तो ऑफेंस उनके ऊपर। और अगर आप एक बिस्किट खिलाया रोड पे डॉगी को या कुत्ता को, स्ट्रे डॉग या स्ट्रे कैट को, तो इसमें हमने क्या गलती की? देखो जब तो लोग कॉन्स्टिट्यूशन शाउट करते, हाँ बताइए, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स है वही हम लोग कर रहे हैं, उससे अलावा कुछ नया कुछ कर रहे नहीं है। तो जस्ट टू बी क्लियर सर, तो इसमें अगर कोई आदमी रोड पे डॉगी को खिलाया बिस्किट या हाथ से कुछ खाना खिलाया, तो इसमें कुछ गलती नहीं है? गलती नहीं है, सिर्फ इतना है बीएमसी के एक्ट में कैसा, वो प्लास्टिक अपन अगर साफ सफाई की बात है, तो आप वही एंगल से अगर गंदा नहीं बनाते रोड को तो यू कैन डू इट। हाँ वो तो कर ही सकता है, और कैसा मतलब एक बात ऐसे एनिमल, ऐसा नहीं कि चाइनीज खाना भी खिला सकते हैं ना कुछ, देखो मेरा चॉइस है, पूछना पड़ेगा ये लोग कैसा है, फिर पूछा कि चाइनीज खाना क्यों खिलाया, चाइना इज अगेंस्ट इंडिया। I don't know, I'm just saying. नहीं अभी काफी टाइम अभी लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है आर्य कॉलोनी में, तो अभी रिसेंटली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने उधर का जो जो सेट्स है उसमें काफी स्ट्रे डॉग्स है, जो हमारे जो सेलिब्रिटीज है काफी एनिमल लवर्स है वो केयर करते हैं, और वो केयर सिर्फ नहीं उसका पूरा मतलब जैसा स्टरलाइजेशन हेल्थ पूरा केयर कर रहे हैं है, हाँ। तो फीडिंग भी, तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनको बोला है क्या फीडिंग करना बंद करना चाहिए क्योंकि लेपर्ड आता है। देखो लेपर्ड और स्ट्रे डॉग, मेरा हमारा एक ही सोच है, स्ट्रे डॉग फीडिंग करने से वो लेपर्ड आना बंद नहीं होने वाला है, लेपर्ड के लिए जगह नहीं है, वो क्या करेगा, अभी आएगा मलाड में आ गया, माटुंगा में आ गया, माही में आ गया, अभी मलबार में आएगा, क्या फर्क है मतलब, तो उसके लिए किधर ना किधर हो। देखो अभी एनिमल स्ट्रे डॉग, देखो पहला सोसाइटी से तकलीफ होता था, अभी काफी टाइम में देखो अभी अथॉरिटी से भी तकलीफ होने लग गया, मतलब टॉर्चर होने लग गया एनिमल लवर को, उस इश्यू में हम लोग ने जो अथॉरिटी है जैसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनको भी अप्रोच किया है। हाँ सॉरी, बट आपने ये पॉइंट बताया तो मैं, मुझे ये पूछना पड़ेगा इसमें तो कोई सोल्यूशन है, बिकॉज लेपर्ड्स के पास अभी जगह नहीं है, और ये हमला वमला तो होते रहते, तो अभी नहीं हमने क्या बोल, पहली बात तो जो लेपर्ड ट्रैप हो रहा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से वो मैन हिटर या सस्पेक्ट करके लोग ट्रैप कर, सस्पेक्ट में सस्पेक्ट, तो सब देखो सस्पेक्ट बोल के एनिमल का फ्रीडम छीन नहीं सकते आप लोग, हमने बोला साइंटिफिक वे पे प्रूव करना चाहिए कि ये एक्चुअली ये मैन हिटर है, नहीं तो 10 लेपर्ड्स को मारते थे, मतलब वो उसको लाइफ टाइम केज में रख देगा या तो क्रिमिनल समझ के जेल में डाल देगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। और सेकंड बात, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का फर्ज होता है नेशनल पार्क है, नेशनल पार्क का जो बाउंड्री है उसका जो वॉल है प्रॉपर तरीके का वॉल होना चाहिए, मतलब कुछ हाइट में रहना चाहिए, उसके ऊपर फेंसिंग होना चाहिए, या तो कैमरा ट्रैप या अलग। सर जी अगर आप अभी हम वाइल्ड पे पहुंच गया, बट अगर आप देखता हूं कि नॉर्मली 5-10 किलोमीटर का जगह एक मेल लेपर्ड को चाहिए, उसकी जगह उसकी जमीन उसका बाउंड्रीज, तो ये कहां से आएगा अभी इंडिया में? नहीं देखो अभी नेशनल पार्क अपना बहुत अच्छा नेशनल पार्क है, पर उसको जिस तरीके से ह्यूमन इंटरफेरेंस होना नहीं चाहिए, उसके अंदर मूवमेंट रहना नहीं चाहिए, काफी टाइम देखेंगे आप जो सिटी का लिमिट है उसमें उनका बाउंड्री वॉल नहीं, उसके कारण कैसा जो रेसिडेंस अंदर जाता ही है पब्लिक उसके अंदर जाएगा, तो पब्लिक अंदर जाएगा तो किधर ना किधर एनिमल्स भी अंदर जाने लग जाएगा, तो उसके कारण वो देख के बाहर आएगा ही लेपर्ड।
उधर उस नेशनल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का फर्ज होना चाहिए, नेशनल पार्क का प्रॉपर एक बाउंड्री वाल होना चाहिए और डिमार्केशन। अभी सीसीटीवी में कितने बार एक्चुअल एग्जांपल्स मिले हैं कि लेपर्ड बिल्डिंग के अंदर भी घुस गया देख, और मगर रेंट इतना बढ़ गया आजकल कि दो सेकंड में निकल गया बेचारा। फिर भी देखो एक बात बताओ, पहली बात तो जो भी सोसाइटीज में दिखाई दे रहे हैं वो देखो बफर जोन होना चाहिए नेशनल पार्क के आसपास। मुझे बताओ नेशनल पार्क जगह है, बफर जोन ही नहीं है, बफर जोन में बिल्डिंग बन गया है। हाँ, तो वही तो हमारी गलती है, वही बिल्डिंग में सीसीटीवी में दिखा देगा। हाँ, तो पब्लिक को सीसीटीवी फुटेज तो लेके हमने कर देगा। और जमीन ले लिया। हाँ, इंसान के लिए और कम जमीन है अभी वाइल्ड एनिमल्स के लिए, तो ऑब्वियसली इसका कुछ इलाज नहीं है अभी। नहीं तो क्या होगा इलाज, मतलब इलाज देखो इलाज आपने खुद बताया कि बफर जोन होना ही चाहिए, थोड़ा लिटिल बिट ऑफ एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन। हाँ, पर देखो अभी जो सोसाइटीज में दिखाई देता है, जब वो सोसाइटीज का जो पब्लिक फ्लैट लिया था उस टाइम पे आप देखेंगे एडवर्टाइज बिल्डर का, देखेंगे नेचुरल व्यू दिखेगा, लेपर्ड साइटिंग होगा, डियर दिखेगा। लेपर्ड साइटिंग अभी हो रहा है तो भी तकलीफ, नहीं होता तो भी तकलीफ होता। दो तरीका का साइटिंग है ब्रदर, जब आपके सामने है या जब 20-25 मीटर एक पेरे क्या बाउंड्री के पीछे। हाँ, मतलब देखो बिल्डर अपना मार्केटिंग करके पब्लिक को दे दिया, तो जिम्मेदारी गवर्नमेंट का है। हाँ, अभी जिम्मेदारी मतलब क्या, नेशनल पार्क को प्रॉपर बाउंड्री वाल होना चाहिए, सीसी अभी रेगुलर बेस में साइटिंग होता है जो एरिया, उधर सीसीटीवी सर्वेलेंस होना चाहिए। कितने लेपर्स होंगे वहाँ पे अभी? 32 कुछ है, 32 और जगह कितना है वो तो पता नहीं, इतना किलोमीटर पर ऑब्वियसली जगह तो कम है। हाँ, कम है। हाँ? और सिर्फ 32 लेपर्स है, आई डोंट थिंक वी हैव टू मेनी लेपर्स लेफ्ट इन इंडिया। हाँ, इतना मतलब ज्यादा ये नहीं है लेपर्ड्स। हाँ, एक काम करते हैं, लेट्स टेक अ ब्रेक। हम वॉल का काम शुरू करते हैं अभी डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और तब तक ब्रेक लेता फिर वापस आएगा। वेरी गुड टॉकिंग टू यू सर, आप बहुत बढ़िया काम करते हैं, हम लोग जोक करते हैं बीच में, मजाक भी करते हैं, बट सुनीश कुंजू इज अ स्पेशल ह्यूमन बीइंग। वेलकम बैक। Tired of the shrill madness of primetime television? Can't make sense of your morning newspaper anymore? Then take a break to delve into some real conversations about policy, politics and economics. Join me, Pawan Srinath. And me, Hamsini Hariharan. As we analyze news and views from India and the world and talk to experts on a wide range of issues on the Pragati podcast. Episodes out every fortnight. You can find us on the IVM podcast app or wherever else you get your podcasts from. On Cyrus Says with Sunish Kunju, founder, if you have just joined us, of Plant and Animals Welfare Society. Yes, plants are important too. So, you can't eat veg or non-veg, according to Mr. Kunju. No, just joking, sir. But we have talked about stray animals. Now, we come to that Diwali. Now, Diwali is the biggest festival in India, no doubt about that. And it's not that we don't want people to celebrate. I love Diwali. But एक बात है उसमें कि ये फटाके की वजह से एनिमल्स को कितनी तकलीफ होती है, बिकॉज एज अ डॉग ओनर, एज अ पर्सन हुज हैड कैट्स, एज अ पर्सन अराउंड एनिमल्स, आपको मालूम है कि कितना सफर करते हैं, इतना पागल हो जाते, बेहोश हो जाते, ऑलमोस्ट देर नॉट इन कंट्रोल ऑफ देयर माइंड्स व्हेन द साउंड गोज ऑफ। ओल्ड पीपल, सीनियर लोग, कार्डियक पेशेंट्स, चिल्ड्रेन, पीपल हु आर स्टडिंग, एग्जाम वाले लोग, आई मीन पीपल हु हैव जॉब्स इन द नाइट, वो सब, आई मीन पीपल शुड थिंक अबाउट रेस्ट ऑफ सोसाइटी। तो आप बताओ सर अभी क्या करना है इसके बारे में, बिकॉज कितने डॉग्स घूम जाते हैं, गेट लॉस, गेट डिस्ट्रॉयड, गेट हर्ट। देखो ये जो क्रैकर्स तोड़ता है, देखो हम लोग दिवाली सेलिब्रेट करने का खिलाफ नहीं है, हमारा यही कहना है जो कुछ तरीका है सेलिब्रेट करने के लिए, जरूरी नहीं क्रैकर से ही सेलिब्रेट करना, मतलब लाइट वाला क्रैकर्स भी है। तो और सेकेंडरी देखो जो क्रैकर्स बस्ट करता है वो डेसिमल उसका ज्यादा रहता है, वही, और वही बात है, और जो एनिमल्स रहता है उसका जो सुनने का जो ये रहता है पावर काफी ऊंचा रहता है, तो उसके कारण वो काफी टाइम में मतलब सुनाई उनका देना बंद हो जाता है दिवाली के बाद, और काफी टाइम में डॉग मिसिंग होता है, तो पागल की जैसे भाग जाते, मेरे सामने भाग जाते, और पागल जैसे टाइम में हमने एक्सपीरियंस ये भी करके देखा, एक्सीडेंट भी हुआ है ऑब्वियसली, स्पेशली देखो स्ट्रे एनिमल का ज्यादा इफेक्ट, क्योंकि बाहर रहता है तो उनको टॉर्चर ज्यादा होता है। हमने देखा छोटे बच्चे लोग क्रैकर उसका टेल में बांध के बस्ट करते हैं, उससे डॉग इंजर्ड होता है। डॉग आप बताओ ये कहां से आते हैं ये बच्चे लोग जो किसी की पूंछ के ऊपर ये फटाका लगा के उसको मजा आता है, एंड यू आर कॉलिंग मी नेम्स, ब्रोचा आप इंटरव्यू नहीं करते बराबर नहीं, और कैसा मालूम है ये जो बच्चे लोग रहते हैं ये उनका पेरेंट्स उनको सिखाना चाहिए सब, और स्पेशली उस जो स्कूल में जाते हैं, पागलपन लोग है, कैसा एब्सोल्युटली मैड ह्यूमन बीइंग्स है जो सोचते नहीं, जिनके पास विचार नहीं है कि ये एनिमल को टॉर्चर कर दे।
नहीं वो तो है, अभी वो कैसा अपना बच्चे लोग को ना स्कूल से सिखाया जाना मनता है, सिलेबस में होना चाहिए कंपेशन, ये एनिमल वेलफेयर क्या होता है उस, अगर इस तरीके से आपने सही बताया इसमें कि अब पेरेंट्स की इमेज से लोग सीखते हो, बच्चे लोग सीखते हो अपने पेरेंट्स की इमेज से, तो पेरेंट्स क्या करते हैं वो इम्पोर्टेंट। हाँ, पेरेंट्स एक बार चिल्लाएगा डांटेगा तो कैसा नेक्स्ट टाइम वो करेगा नहीं, पर बच्चे लोग अगर करता रहेगा, माँ लोग उसको मतलब सपोर्ट करता रहेगा। यार एक और ऑप्शन है कि आप फटाका बच्चों के पूंछ के ऊपर डाल सकते हैं और फिर लेट हिम आल्सो फील द रियल स्पेशल मीनिंग ऑफ दिवाली। हाँ तो हाँ सॉरी सर, अवॉइड करने का मतलब इस तरीके का सेलिब्रेशन अवॉइड करना चाहिए। बट मैं क्या बोलता है कि अभी गवर्नमेंट एनसीआर एरिया में नोएडा में बैन किया था किसने पीआईएल किया, और अब एक साइड से लोग आपके जैसे जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, जो सोचते हैं समाज के बारे में, जो सोचते हैं जानवर के बारे में, गरीबों के बारे में, बट ऑल्सो अपना कंट्री में है लोग कहते हैं कि ये रिलीजियस फंडामेंटल राइट है, तो आप क्यों क्या कहेगा? देखो एक पहले रिलीजियस में किधर भी दिवाली में क्रैकर तोड़ के बनाने का करके लिखा है। जब राम अयोध्या वापस पहुंच गया हाँ। मेरे ख्याल से एक हाँ। बॉम्ब नहीं फोड़ा कोई किसी ने हाँ। तो उसमें क्या कनेक्शन मतलब है? यही इश्यूज है जब, देखो ये अपना परंपरा में सिखा है ही नहीं तो क्यों, सबका परंपरा अलग अलग होते हैं आजकल। हाँ, वो तो है। और हमने देखो ये अथॉरिटीज को भी अप्रोच किया था क्या कुछ किधर ने, देखो अभी ऐसे एनिमल एक्टिविस्ट या ऐसे काफी जर्नलिस्ट अपना तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग को अवेयरनेस क्रिएट करने, हम लोग हमारा जिम्मेदारी कर रहे हैं, पर अथॉरिटी का मेन जिम्मेदारी अथॉरिटीज का है, जो हम लोग टैक्स पे जो हम लोग तो हमने अथॉरिटीज को लिखा आप लोग क्यों नहीं अवेयरनेस, अभी पीएम मोदी जी का स्वच्छ भारत अभियान है, ये सब जो टोटल कैंपेन है, बात है। मैं सोचा भी नहीं, यू आर राइट, स्वच्छ भारत के अंदर ये सब है। नहीं हमने गवर्नमेंट को लिखा था, महाराष्ट्र स्टेट को क्या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का जो कमिश्नर था उनको लिखा था, ये जो टोटल कैंपेन है अवेयरनेस करने का, ये किधर ना किधर स्वच्छ भारत अभियान के नीचे लेना चाहिए, फंडिंग होना चाहिए। अभी ये हमने एक इतना एक सर को हमारा एक लेटर भी आया स्टेट एनिमल जो हस्बेंड्री डिपार्टमेंट का जो एनिमल वेलफेयर स्टेट का मेंबर सेक्रेटरी उनका, क्या उन्होंने गाइड किया सब जो कॉर्पोरेशंस को पुलिस को अवेयरनेस करो करके, पर हमने देखा किसी का भी रिस्पॉन्स आज हमने मुंबई म्यूनसिपल का, मैं मुंबई म्यूनसिपल लिमिट में रहता हूँ, मैंने आज तक मुंबई कोई न्यूज़पेपर में उनका एडवर्टाइज नहीं देखा या तो बैनर नहीं देखा, जिस तरीके से जैसा बाकी इश्यूज के लिए बैनर लगाया जाता है बीएमसी के तरफ, ये बीएमसी का सजेशन होगा, मेरे ख्याल से कानून होना चाहिए। हाँ मतलब देखो हर चीज का एक प्रोविजन रहेगा, देखो स्वच्छ भारत अभियान के नीचे ले ही सकता है अवेयरनेस, अभी ये सब जो क्रैकर बस्ट मत करो और स्ट्रिक्ट, देखो अभी आप देखेंगे रुक सकते हैं लोग को जब वो एक्शन करते हैं, जब वो बॉम्ब फोड़ करते हैं सबके सामने, तो कुछ कर सके हम लोग? देखो बॉम्ब तोड़ने उस टाइम पे तो पुलिस कार्रवाई कर ही सकते हैं, उससे पहले आप देखेंगे जो बड़े बड़े डीलर रहता है क्रैकर्स का वो तो बड़ा रहता है, आप देखें हर गली में छोटा छोटा स्टॉल लगाया जाता है, वो कौन सा प्रोविजन के नीचे हर गली में पान शॉप के जैसे, तो उनको उनपे कार्रवाई कर सकते हैं बीएमसी, एज पर लॉ पुलिस और बीएमसी कार्रवाई कर सकता है। पर अंग्रेजी में एक शब्द है ना पॉलिटिकल विल, अगर पॉलिटिकल विल है तो कर सकता है, पॉलिटिकल नहीं है तो आप देख सकते हैं जब वीआईपी प्रेजेंस है तो पूरा एयरपोर्ट से नरीमन पॉइंट पे क्लियर करते हैं 2 मिनट में और 10 मिनट में कोई नहीं है रोड पे, तो अगर पॉलिटिकल विल है तो कर सकते हैं, तो दे हैव टू ट्रीट द एनिमल इशू लाइक वीआईपीस, जैसा हम वीआईपी को कितना भाव देते हैं वो सेम एनिमल वेलफेयर के लिए देते हैं। इशू इतना सेंसिटिव है करके सोच उसका मतलब, वो उनको पता रहना चाहिए कितना इशू सेंसिटिव है, मतलब सिर्फ एनिमल्स का छोड़ो ह्यूमन को भी डेंजर है काफी टाइम देखेंगे। मैं बताया सबको कि ये प्रॉब्लम सिर्फ एनिमल्स का नहीं है, फ्रॉम सीनियर्स टू जूनियर्स सबका प्रॉब्लम है। और मुझे ये बताओ, आई अंडरस्टैंड कि सब लोग का चॉइस अलग है, किसी को कर्नाटक वोकल अच्छा है, किसी को ओपेरा अच्छा है, किसी को पॉप म्यूजिक अच्छा है, वो सब ठीक है, मगर कैसा आदमी है जो ये साउंड बॉम्ब का साउंड से मजा आता है? आई डोंट अंडरस्टैंड यार, इसका मतलब क्या है कि यू गेट हैप्पी व्हेन अ बॉम्ब इज गोइंग ऑफ? ये सिर्फ क्रैकर और तोड़ बस्ट का तो छोड़ो, और सेकेंडरी जो क्रैकर का जो लेआउट बचा रहता है, अपना डॉग्स को एक आदत रहता है सूंघने का, रोड साइड का ये करने का, तो उसके कारण बात में भी जाके इफेक्ट होता है, सिर्फ दिवाली का ये उस दिन केमिकल इफेक्ट वो इफेक्ट होता है, ये सब इश्यूज है। और ये सब और ये पॉइजनस है, ये तो प्रूवन फैक्ट है, आप तो वैज्ञानिक नहीं होना चाहिए, यू एनीबॉडी नोज कि ये ऑब्वियसली पॉइजनस है। नहीं और कैसा, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ये साफ सफाई का कैंपेन उनका काम है, वो करता ही नहीं है, तो मतलब किधर काफी बात में भी जाके इफेक्ट होता है ये एनिमल्स को। स्वच्छ भारत, साफ भारत, अगर साफ सफाई की बात है तो व्हाई डू वी हैव क्रैकर्स? वो तो विरोधी शब्द है, वी कैन नॉट हैव क्रैकर्स एंड साफ सफाई भारत, एक साथ नहीं हो सकता है। तो हमने ये मेरा हुक्म है एज द नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर। तो हमने क्या किया, मतलब देखो गवर्नमेंट का
उनको तो अप्रोच लीगल तरीके से कर रहे हैं, फिर हम ऐसे एनिमल वेलफेयर एनजीओ हमने खुद ही पोस्टर्स डिजाइन किया, सर्कुलेट कर रहे हैं, मतलब उनका काम हम लोग एडवर्टाइज का करने लग गए वैसा। हाँ। ठीक है, सो दिवाली इज एन ऑस्पिशियस ओकेजन, बट जस्ट टू मेंशन हियर क्विकली, अ लार्ज नंबर ऑफ आउल्स आर पोस्ट एंड इलीगली ट्रेडेड टू वेरियस प्लेसेस फॉर ब्लैक मैजिक एंड सुपरस्टिशियस बिलीव्स, ओके, दैट ब्रिंग वेल्थ एंड फॉर्चून व्हिच इज ऑल लाइज एंड रबिश, द आउल सफर। मैं इसको इंट्रोड्यूस करना है क्योंकि बिकॉज आई थिंक इन इंडिया लोगों का प्रॉब्लम है एजुकेशन, रॉन्ग एजुकेशन या नो एजुकेशन। जब जानवर की बात करते हैं तो देयर डजंट सीम टू बी एनी अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट इज राइट एंड रॉन्ग। वो तो है। अब ये आउल यार मार्केट क्यों कहते हैं सेक्स मार्केट चाइना में, जो टाइगर वाइगर राइनो के पीछे भागते हैं, आई मीन देयर सो मेनी रिडिकुलस एब्सोल्युटली पागल सोच विचार जो है। नहीं वो तो मुंबई में भी देखो, ये दिवाली जो लक्ष्मी पूजन का टाइम रहता है उस टाइम पे हम ऐसा इन्फॉर्मेशन काफी अमाउंट में आउल्स को पहुंचो, मतलब कैप्टिविटी में रख के बलि दिया जाता है, या मतलब उससे क्या पैसे का बरसात होता है। अगर एक कॉमन सोच रहना चाहिए, अगर पैसे का बरसात होता है, जो बाबा करवा रहा है वो उधर रहता था क्या? और ऐसे ऐसे बाबा को हमने अरेस्ट किया है पास्ट में, वो एकदम स्लम में पहाड़ के ऊपर की स्लम में रहता है, वो अगर वो स्लम में रहता है पैसे का बरसात था उधर रहता था क्या? उसको खुद कुछ बेनिफिट होना चाहिए। आउल का रेट 2 लाख 3 लाख इस तरीके से, 3 लाख आउल के लिए बेचारा, और उसके लिए पोच किया जा रहा है। तो हमारे यही कहना, ऐसा कुछ इंसिडेंट आ गया, काफी पेट शॉप भी के चुपचाप से रख के ऐसा सप्लाई करते हैं सच में। हाँ, तो हमने यही अपील किया है कि अगर किसी को कुछ नजर में आया तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हुआ, वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो हुआ, या तो हमारा एनिमल वेलफेयर एनजीओ है काफी, उनको अप्रोच कीजिए, आपको वो एनिमल को सेव कर सकते हैं। हाँ, तो थोड़ा इन्फॉर्मेशन अगर आप दे सकते हैं इसके बारे में कि कहाँ पे कॉन्टेक्ट करूँ, कैसा कॉन्टेक्ट करूँ, मिस्टर सुनीश? देखो, अगर वाइल्ड लाइफ क्राइम कंट्रोल ब्यूरो को कॉन्टेक्ट करना है तो उनका वेस्टर्न रीजन का नंबर है 2756188, और उनका दूसरा नंबर है 2756 3795, और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का एक हेल्पलाइन है 1926 करके, या तो हमारा भी हेल्पलाइन है 9833480388 पे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अगर जो भी इन्फॉर्मर रहेगा उनका हम लोग नाम डिस्क्लोज नहीं करेंगे, इन्फॉर्मेशन दीजिए और फिर हम अपना साइड से प्रोसेस करेंगे। प्रोसेस करेंगे क्योंकि देखो कैसा रहता है, काफी टाइम में क्या होता है पब्लिक अथॉरिटी को अप्रोच करने के लिए थोड़ा हिचकिचाते हैं, तो हमें भी अप्रोच कर सकते हैं। अच्छा ठीक है सर, अभी टाइम के वजह से वी कैन नॉट टॉक अबाउट एवरीथिंग, मगर एक फाइनल बात, सबसे इम्पोर्टेंट बात, बिकॉज ये दिवाली मौसम या त्योहार के टाइम पे एनिमल तो पागल हो जाते हैं ये बॉम्ब फोड़ने के बाद, कैन यू टेल अस कि अगर आपके सामने ऐसे हुआ डॉगी या बिल्ली या कभी कभी गाय भी पागल हो जाते हैं, तो हाउ डू वी ट्रीट, व्हाट इज द स्टेप वी शुड टेक? देखो काफी टाइम में डॉग्स का आप देखेंगे, डॉग्स अपने घर पे आ जाते हैं, काफी टाइम में स्ट्रे डॉग्स मेरे घर के शेल्टर के लिए घर पे, घर के पास, घर के आसपास जो स्ट्रे डॉग्स है वो मेरे घर पे भी आ जाते हैं। तो हम लोग ये नहीं करते, उसको मार के भगाते, उसको शांति से बैठने को देते हैं, देख सकते कि दर में है। हाँ, तो कुछ टाइम पे ऑटोमेटिकली खुद ही निकल जाएगा। काफी पब्लिक क्या बोलते, अभी काफी कॉल्स आता हमको, मेरे गाड़ी के नीचे डॉग आ गया, नहीं गाड़ी के नीचे डॉग बैठा है डर के, मेरे को गाड़ी निकालनी है, कुछ समय वेट करो, आराम से जब क्रैकर का वो नॉइज सब कम हो जाए वो निकल जाएगा ऑटोमेटिकली। कुछ पैनिक होने का, जब घर पे भी आएगा तो उसको मार के, या काफी टाइम पानी भी नहीं डालता है, उससे क्या होता है वो घर पे डिस्टर्ब कर सकता है, उससे अच्छा शांति से बैठने को दो, अगर वो सेफ फील करे तो निकल जाएगा। और क्रैकर्स है ना, बस्ट करने का टाइम कुछ देखना चाहिए, जब भी कुछ झाड़ है, झाड़ के नीचे क्रैकर लगाता है उसके ऊपर नेस्टिंग रहता है, नेस्ट डिस्ट्रॉय हो जाता है, या तो रात का टाइम बर्ड सोया रहता है उन लोगों को पूरा मतलब एक साइकिल रहता है, डिस्टर्ब हो जाता है। तो हमारा कहना, और या तो ये जो ओपन स्पेस में लेक के आसपास शाम का टाइम करेगा, बर्ड्स जाने का टाइम रहता है आने का, तो उस टाइम पे उनको डिस्टर्ब हो जाता है, या तो इंजरी, सारे बर्ड एक शॉट में निकल जाते हैं आप देख सकते हो। हाँ, फियर से। हाँ, तो उसमें नहीं, काफी टाइम में क्या, तो उन लोग भी इंजर्ड हो जाते हैं क्रैकर का इसकी वजह से। तो उस जो उस जैसे जगह पे ऐसा कबूतर खाना हुआ उसके आसपास क्रैकर तोड़ना नहीं चाहिए, या तो नेशनल पार्क है तो इसका मतलब है कि बर्ड्स को डिस्टर्ब ना करो, इवन इफ इट्स प्रियंका चोपड़ा और कबूतर, डू नॉट बॉदर द बर्ड्स। और काफी टाइम नेशनल पार्क हुआ या तो जू के सराउंडिंग में तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि अंदर एनिमल्स हैं, काफी नेशनल पैनिक हो जाता है अंदर का एनिमल्स, वो सब प्रिकॉशन लेना चाहिए अपने से। बट बेस्ट चीज है कि आप बॉम्ब मत फोड़ो यार। बेस्ट फुलझड़ी है, फुलझड़ी से काम होता है, फुलझड़ी बहुत अच्छी बात है, यू डू एज मच एज यू वांट विद फुलझड़ी। अगर आपका रिलेटिव के साथ फुलझड़ी खेलना है तो प्लीज यू कैन होल्ड द फुलझड़ी एंड डू व्हाटएवर यू वांट।
हमारा यही कहना है क्रैकर अवॉइड करो और मतलब एनिमल को भी आप भी जियो उसको भी जीने दो. सही बात. सॉरी सर अभी टाइम की वजह से वी हैव टू क्लोज हियर बट सुनीश कुंजू इज द फाउंडर ऑफ प्लांट एंड एनिमल वेलफेयर सोसाइटी पॉज एंड आई एम गोइंग टू गिव द नंबर्स एज वी एंड वंस अगेन. इफ यू सी एनिमल्स विच आर स्ट्रक विद इट्स वाइल्ड एनिमल्स लाइक आउल्स विद इट्स बर्ड्स लाइक पिजन्स हू आर रनिंग अराउंड क्रेजी डॉग्स गेट रियली अपसेट कैट्स आर फ्रोजन विद फियर इवन काउज आवर नेशनल एनिमल आवर बर्थराइट इवन द बफलोज एंड काउज गेट स्कैर्ड सो प्लीज just call her and contact him or any of these various people. Will leave the numbers with you. Here they are once again. The numbers are the Control Bureau Western Region Wildlife Crime Control Bureau, that is 2227561888. Repeat, 2227561888. You can also call on his helpline, which is 9833-480-388. Repeat, 9833-480-388. Please call. If you don't want to help, at least passively help and they will do everything. All right. Thank you, Mr. Kunju. God thank bless. You are a great human being for me. Really thank pleasure. You. Happy Diwali to all our listeners, but no bombs. Yes. Happy thank you, sir. Happy Diwali to both of you. Happy Diwali. And to all our animals, we will fight for you. Yes. $1 billion acquisition. Another copycat startup got formed. No, the tech world in India is surely moving double the speed of this voiceover. Tune in to Shunya One every Tuesday to catch us talking to the smartest people we know on the IBM Podcast website, app, or wherever you get your podcasts from. If you have any questions for Cyrus, write to us on Facebook, Twitter, or Instagram. Or you can send an email to whatcyrussays@gmail.com. Sunish, you are wonderful, I must say. Woof woof to all of you. But now it's time for us to go to the EMAs. And I'm going to have two wonderful guests who are going to join me by sitting in their chairs right now. Sound effect of chairs. Kunal, Suni, come on, use the handles. All right. Hello, hello. How are you, Cyrus? How I'm are you? Good, I'm good. Suni? Hi, Cyrus. Is it Suni G? Because now you're doing telefilms as well and all that? No, not okay. Suni Ma'am either. Suni Ma'am, who says? Lot of people. Really? Yeah. I hate that. What about Suni Mai? Sunamai. That's nice, allowed. Nice bawa sound. Suni Mai sounds like a vegetable. I want two Suni Mai's, please. How much per kilo? Questions, Kunal Vijaykar. Okay, so we have got a question which we can also ask Suni. Second part of the question. The question comes from somebody called Triply. And the question is, why haven't you acted much after the movie 99? Did you agree to do the film because it was cricket-based? What is the inside joke about your name, Zaramud? The movie was phenomenal, as were you. So why haven't we seen you in more films? He was also in Suni's film, Little Zizou. You had that small... Can I answer? I forgot the question. Bit role that you did. So what do you think? Your role was elastic? It never ended? It was very long. Yeah. Zaramud was their idea, the writers, Raj and DK, who've done 32 films since, of Zara and Mood. Because, you know, like turn. So it was a little inside joke because he's a fat guy. Initially, they cast Adnan Sami and I think Javed Jaffrey, if memory serves me right. Ritesh Deshmukh, yeah. And that didn't work out. So when they called me for the audition, they didn't know I wasn't fat. For some reason, they just presumed I was fat. So they said, you know, and then they looked at me and said, but you're not fat or not that fat. I don't know. Maybe they said not that fat. Can't remember. And yeah, so that's the story. Now, why? Because nobody offers us work. Nobody, why else? Yeah, nobody's ever said. The only person who offered us any work was Suni. And I had to come to Oval to court you. How much trouble he must have given you. No, he does this. We didn't have a casting couch. We had a casting log where I sit with my dog and we spoke in the evening with mosquitoes. And Could you talk into the mic, please? It's called technology. The mouth and the mic have to be bribe you by offering me one small row so that I could come as your assistant over there on the set. No, so that you could fetch and drop because you always have a car and driver, you rich man. I represent Garib India, you represent the rest. Okay, next question. Okay, and this is interesting. What are your thoughts on the new TV show Queens of Comedy? Do you think this will help more female comedians to break out in the comedy circuit? Have you seen the show? I haven't seen it, but you have, so you take the question. Yeah, I think it's great. Okay, first of all, there's very little happening in the English language, and we all have rubbish. To accept. There's lots of happening. There's too many of them. What? They're crawling out of the woodwork. On television? Yes, there are too many of these stand-up guys. I've even taken out a petition on television. If anybody wants to be a stand-up, they should be taxed. But then they got GST anyway, so it's confusing. No, nobody on it. It's nice. English television is, that's where your core competence is, Cyrus.
Hindi has not done you very well. Our show's on English television. Yes, it is. And it's good. And I think some of the girls are extremely promising. But as a 54-year-old, is it lecherous for you to look at 18-year-old girls talking about dirty things and all that? No, they're not 18. I'm not comfortable They're with not 18. That. 21. After 21, all's fair. Let me check the books. Not anymore. No? 25. Why? What is the age? There's an age limit now. 21 is not an adult girl. I can't get married to a 21-year-old. There's also a thing called consent. Consent. Yeah, he's not understood that. Yeah. But if she says yes, then? Yes. To get it in writing. No, yes is not enough. Are you serious? Yes. Yes is not enough. So if I decide to get married to a girl who... No one will marry you, but hypothetically, yes. Go on. I can't get married to a 21-year-old girl. You can, but Suni says... But she has consent, to get it in writing. Right now, the show's on... On stamp paper. On stamp payment triplicate. She'll stamp on my face, man. And you need 3 witnesses to the yes. And you should take 2 languages at least, because there's a multicultural situation here. So what does Suni think? She's not seen the show. Suni, what do you think of... I have not I'll just seen set show. It up. So they have this reality show on one of these channels that nobody watches. And it's got Kaniz, who works with us. And I think they lots of young female comedians, specifically females. It's queens of There's comedy. This little thing happening in the comedy world where the female voice is supposedly being pushed down by the patronizing male voice. So I think Naveen is better, the guy who can answer this better than all of us. But this is like, for the first time, they're pushing the female voice out there. And I hope in a nice way, but I haven't seen that. That's great. But as a woman, since out of the 3 of us, your DNA is closer to women than me and him. Yeah. Although we're not that far behind, as you've noticed. Do you think there's a disparity in the arts? A huge disparity even in India when it comes to male and female? I think so. I think so, yeah. So how is it ever going to end? I have no idea, Cyrus. But women are struggling and fighting and, we are seeing some progress. This argument has been happening even in Hollywood, is that the female actors payments. Are demanding some sort of equality. Payments are not in parity. Yeah. Tennis, they want on parity. And, yeah. In cricket, they're not in parity. In sport, they're not in parity. Yeah. In yeah. Cooking shows, chef shows, all these dominated by men. Just look at any form. Yeah. It is dominated by men. Yeah. Yeah. I don't think there's any industry where the men aren't leading at least 70-30. Correct. Or more. Correct. And podcasts. I don't know. Yeah. All men. We have right. no female podcasters. Okay. We had 2, but they've had gender changes. While we were on the subject of Queens of Comedy, no pun intended, Naveen, our producer, is on episode 6 and 7 because he couldn't. I saw him in the promo. His joke was so long, they had to stop to episode 7 as well. No, I saw him in the promo and he's. He was the best out of all the females. Quite good. Yes, I must confess. You liked him? Yes, I liked him. He's winking at you, boy. Yeah. Is that dangerous? No, not at all. Then I can slurp also. It's not a problem. I don't know. This stand-up comedy is dirty enough as it is. Yeah. Don't need you. Okay, next question. Cyrus, I want to know, are you an abusive driver? I drove two days in India and got into 4 fights. Does it happen to you? Oh, God. Pun of God is under... Is you're right, you're right. I cannot... I have road rage. I can't deny that. I hate driving in Bombay. I just believe that civic... sensibilities of us Indian, urban Indians is 0. I don't think they mean bad, but they just don't understand there are other people. Or you never think of, if there's a zebra crossing that people should walk, allow them. We don't understand basic things. Like the other day I mentioned this many times, into a pedestrian on a main road with a pavement. And I said, why can't you walk on the pavement? Screamed at me. So, I mean, where do we start? We just don't seem to understand. And same thing with motorists. You have 4 lanes. The left is for the slowest. The second and third, and marine drive I'm talking about. Second, third is for your normal pace. And the fourth is for the quicker pace. Just follow the rules. I've got to go back to Germany. But Cyrus, as a pedestrian, there are no pavements. To walk on. No, in some cases, yes. But in some cases, there is are pavements. What about those things they built above, for example, in you lieu of payments? You have to walk up 4 stories to get there. Fair enough. But nobody uses it. Yeah, because who's going to walk up all those stairs? Well, then you have to work harder in life and get a car. Because, life is not fair. I'm not saying it's fair. I can't socially balance out the disparity in income in 5 seconds and 2 sentences. What I can say is we have a system, but we lack discipline. See, very intelligent people, this Indian people that you guys talk I of. I agree. But no discipline. And I am not intelligent, but very disciplined. So I'm really suffering. You know what? I'm suffering from WhatsApp indiscipline. Have you ever been on any WhatsApp groups? I exit immediately. Why do people go to work if they spend the whole day on the internet and doing WhatsApp and all this rubbish and Facebook? When will it end, Suni? No, but WhatsApp groups for a specific purpose. Oh, yeah. Nobody keeps on point. Yeah. Someone or the other will put some shit in. You're referring to the Alibaba group, but they're worse, like a pat the dog group and pick up the child group. And I mean, there's no end to it. And that's their function. So we have a pick up the child group. Yeah, but 7 mothers and me. It's ridiculous. But as long as
it's about sticks picking to the up point, a choice. It's fine. It's a practical. They digress. Thing. They do digress. Yeah, but then people will start sharing jokes on it and naked pictures on it. Of course, they send pictures. Why do they send pictures all the time? So I have exited from my class school group, from my class college group, Kunal, from ex friend group. A woman, every group. Why should a woman driven pickup group thing send me happy Diwali? I don't understand. Yeah. There's no need for it. Just tell me what time I have to be picked up and who's doing it, and then the matter's closed. But no, happy Diwali. Where did that come from? And India has so many religious festivals. But now the second day. Sorry, if I don't reply with happy Diwali, then I'm a bigot of sorts. So I'm under pressure. Why put us under pressure? Suri is upset about all the Indian festivals. This comes from a person who's a Parsi who have two New Years in the same year. No, she's right. She's not upset about the festival per se. Please, festivals are just fine. Just upset about the greetings. The greetings and the noise. Why do festivals have to be noisy? Why in India is everything noisy? Why can't they have silent festivals? I mean, why can you do the whole act of a fataka without actually anything going off? You know, I mean, I don't get the noise thing. I agree with you. I think we should ban noise. No one should talk for 2 years. You will get out of a job if you ban noise, Cyrus. I've got my looks, Kunal. I've got my looks. Thank you, Suni. Thank you, Kunal. Time for lunch. Thanks. Thank you. Okay, catch us on any of the podcasting apps, please. We beg you, we need you. If you have any questions, write to us online and you can mail us as well. We will answer. We have a doctor in the house called me. And that's what Cyrus says. Excuse me, bhaiya. Excuse me. Bole, madam. Menu mein kya hai? Menu mein seen unseen hai, podcast hai, on-course hai, Cyrus says hai, Made in India, Rediscovery Project, Empowering Series, Sex Wax hai, IVM Likes hai, Simplified hai, Keeping It Queer hai, Drinks and Destinations hai, My Neighbor Zuckerberg hai, aur The Fine Garage hai. Aapko kya chahiye? Ek baar repeat kar denge kya? Repeat nahi karta hum. Aap jao ivmpodcast.com pe aur suno ye sab. Ya fir download karo unka app. Sab aapki ungliyon pe.